हेलो गाइज। तो का हम लोग के कहावत था, आप लोग स्कूल में पढ़े होंगे। कोयल किए तान निराली, कुहू कुहू को गाय, और गुटरू गुट के बोले कबूतर सुंदर रूप दिखाए, और काव काव का कौआ बोले झूठे ही शोर मचाए। तो मैं ये तीनों चीज आप लोग को सुनाऊंगा आज, ठीक है। आप लोग एक बार अंगूठा जरूर लगाइए वीडियो में, कैसा लग रहा है थोड़ा सा समय निकाल के मेरे को बताया कीजिए, ताकि मैं और उसको चेंज करूं, ठीक ना। तो कोयल कैसे बोलती है? ऐसे कोयल बोलती है। और कौवा कैसा बोलता है? ये आवाज जो है ना कौवे की है। और कबूतर कैसे बोलता है? ऐसे बोलता है। और सांप सांप जो होता है, जब बेंग को शिकार करता है ना, बेंग को शिकार करता है तो कैसे आवाज करता है? जो पीछे से ऐसे सांप पकड़ता है ना बेंग को, तो वो ऐसे आवाज देता है। आप लोग सुनिए जरा सा। ये सांप जब मेढक का शिकार करता है उसकी आवाज, ठीक ना। और बिल्ली बिल्ली जो आपस में लड़ाई करती है, एक बिल्ली दूसरे की बिल्ली के साथ में होती है, ऐसे वो बिल्ली लड़ाई करती है आपस में। तो मैं बहुत आवाज सुनाता हूँ, पर थोड़ा सा आप लोग लाइक सब्सक्राइबर नहीं करते हैं ना, इसलिए थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है। अगर कोई वायरल हो जाता है तो आप लोग उसके पीछे पड़ जाते हैं। अरे किस कोई जानता है उसको, अपने आप डालता है, तो उसके बारे में थोड़ा सा आप लोग विचार कीजिए। 135 करोड़ 40 करोड़ जनसंख्या है। आप लोग देखते हैं मेरे एक एक वीडियो, एक एक हजार आदमी देखता है, तो उसमें से अगर 100-200 आदमी सब्सक्राइबर कर दे तो और अच्छा लगता है ना। आप लोग सब्सक्राइबर कीजिए, मैं और अच्छा अच्छा वीडियो आप लोग को सुनाऊंगा। महादेव आप लोग की मनोकामना पूर्ण करे। हर हर महादेव, हर हर महादेव।